ये देख लें, ये रखी है हमारी ब्रीडिंग किट और उसके साथ में है पिजन कूल भी, जो कि गर्मियाँ चल रही हैं बहुत ज़्यादा तेज़ी से, आप लोगों को मालूम ही है। पिजन बी विटामिन, बीक बूस्ट, हैवी ग्रोथ, पिजन लीवर टॉनिक और पावर मैक्स। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को इनकी क्वालिटी दिखाऊंगा। बच्चे जो हमारे पल रहे हैं, आप बच्चों की ग्रोथ देखें, ये देखें आप, बच्चा एक बच्चा यहाँ पर भी देख लें आप लोग, स्लेटी कमगर के पट्टे हैं दोस्तों ये। और यहाँ पर भी देखें बच्चा आप, ये देख सकते हैं आप, और यहाँ भी देखें आप बच्चा। और गर्मी की वजह से मैंने एक एक किए हुए हैं दोस्तों, ठीक है ना, तो आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पर देखें अंडे, यहाँ पर भी अंडे, यहाँ पर भी अंडे, यहाँ पर भी अंडे, ठीक है ना, और यहाँ पर भी अंडे, और यहाँ पर भी अंडे रख चुके हैं दोस्तों। और मैं आप लोगों को एक बच्चा इनमें दिखाऊंगा, ये बच्चा है हमारा, एक छोटा सा बच्चा, ये देखें, ठीक है। अब मैं दाना बनाने वाला हूँ इसका दोस्तों। मैं पिजन बिग बूस्ट और पिजन पावर इसका बना रहा था मैं, ये भी ग्रोथ का। अब मैं बनाऊंगा पिजन पावर मैक्स और बिग बूस्ट का। तो दोस्तों सबसे पहले हमने लिक्विड डाल लिया है, मिलाएंगे इसको। तो दोस्तों ये ले लिया है, इसको अभी मिला देंगे, ठीक है। तो दोस्तों दाना हो चुका है रेडी। और आप सारे कबूतरों को देखें, ऊपर को देख रहे हैं ये कबूतर हमारे। और अब मैं बोल दूँगा इनसे ये देख लें, ये सारे के सारे कबूतर दाना खाना स्टार्ट हो गए, आप लोग देखें माशाल्लाह। और हमारी ब्रीडिंग किट में दोस्तों सबसे ख़ास बात ये है कि कबूतरों को बीमारी बहुत कम आने देती है। ये समझ लीजिए कि मतलब जब से मैं ये यूज़ कर रहा हूँ तब से मुझे मतलब एंटीबायोटिक कई महीनों से मैंने यूज़ नहीं किया है। ये भी जो था वो हमारे दोस्तों के यहाँ गया था, वहाँ के रिजल्ट मैंने आप लोगों को दिखाए हैं। पिजन कूल में रेगुलरली यूज़ कर रहा हूँ, कई महीनों से मैंने जो है एंटीबायोटिक यूज़ नहीं किए हैं। बट खाली मैंने एक तो मैं जो है पॉक्स मैजिक बच्चों के लिए यूज़ करता हूँ, नंबर 1। नंबर 2 बूस्ट एफ, पिजन एफ बूस्ट दोस्तों मैं करता हूँ। अपना एक मेल है जिसकी फर्टिलिटी नहीं बनती है, आगे चल के उसका भी हम रिजल्ट आप लोगों को दिखा देंगे, ठीक है ना। बस बाकी मैंने एंटीबायोटिक यूज़ नहीं किए हैं, क्योंकि इन प्रोडक्ट में ही इतनी ताकत है कि वो बीमार ही नहीं होने देते हैं। कई महीनों से मैंने जो है एंटीबायोटिक यूज़ नहीं किए हैं। आप कबूतरों के अंदर चटक मटक चुस्ती फुर्ती देख सकते हैं, ठीक है। ये सारे अपने कबूतर हैं दोस्तों, और जिस भाई को चाहिए वो कॉल ऑन कॉन्टेक्ट करके दोस्तों मंगा सकता है। और ये इतने आसानी से दोस्तों ख़त्म भी नहीं होती है पूरी किट, जहाँ एक बार पहुँच जाती है दोस्तों। पिजन कूल थोड़ा जल्दी ख़त्म होगा क्योंकि ये रेगुलरली यूज़ होता है, ठीक है ना। बाकी वो सारे प्रोडक्ट इतनी जल्दी ख़त्म नहीं होने वाले आपके, एक बार लेके रखें